कैप्टनसी आप देखते हैं, कुछ सिमिलरिटीज नजर आते हैं आपके बीच में और विराट कोहली? टीम सोच के खिलाड़ी लगते हैं, उनको पता है कि उनको क्या चाहिए, कैसे टीम को आगे ले जाना है। यार उन्होंने आपसे सीख लिया दादा, क्योंकि सबसे पहले कप्तान हमारी एज में मैं जब खेला तब आप थे, और आपने जिस प्रकार चेंज लाए इंडियन क्रिकेट में जो बाहर जाकर हमें जीतना शुरू किया, शायद फिर उसी को आगे बढ़ाया और कप्तानों ने और राज हवा में गया, इरफान ने फील्डर के पास और कैच छूटा, ये समय बताएगा। 2015 पहली बार जब मैं सौरव गांगुली से मिला था, जब वो जॉइंट सेक्रेटरी थे सीईबी के, तो छोटा सा कमरा में बैठे, फाइल्स काफी ज्यादा टेबल के ऊपर, और मैं कभी भी नहीं सोचा कि सौरव गांगुली को मैं